वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. वेलकम यू ऑल इन क्लास 11th इकोनॉमिक्स. सो एज यू ऑलरेडी नो दैट वी हैव कंप्लीटेड होल सिलेबस ऑफ इकोनॉमिक्स. दैट इज वी हैव स्टडीड द ऑलरेडी द चैप्टर ऑफ द माइक्रो इकोनॉमिक्स एज वेल एज द स्टैटिस्टिक्स फॉर इकोनॉमिक्स. सो फ्रॉम द प्रीवियस फ्यू क्लासेस वी वर कंटिन्यूअसली रिवाइज द चैप्टर्स. वी हैव डन द नंबर्स ऑफ द न्यूमेरिकल क्वेश्चंस व्हिच इज रिलेटेड टू योर basically the statistics for economics, as well as we have done the number of the numerical questions of this elasticity of supply, elasticity of demand, and simultaneously we have also discussing the chapters of your microeconomics. So in the microeconomics we have already discussed the chapters that is demand chapter, as well as market forms, price determination, as well as the simple application of tools and demand and supply. I have already told to you all I think 2 to 3 times. Still students are facing the problem. So where the agricultural price support system and the where will be the price ceiling, in which situation the price ceiling will be called, or in which situation the price floor will be called. So in today's class we are going to study the simple applications of the tools of the demand and supply. Okay, so first of all let's discuss about your summary of this chapter. Was in the economy, the government of any country support all the farmers, producers, so that they can produce the more of the goods, so that the supply of the goods can't be stopped. Continuously the supply of the goods will be continue. It can't be sustained, it can't be stop, because if the producers stop to produce the commodity, so the demand of the commodity as natural, you know very well, the consumer are always want some goods to satisfy his or her wants. So in that case the consumer also try to purchase all those commodity who gives him or her the maximum satisfaction, so that government also provides some different kinds of subsidies to the basically the producers, so that producer will also produce some goods and services, as well as they also provide the different kinds of subsidies to the producers, for example subsidies in the raw material, so that they can encourage more and more and they produce more of the commodity, so the supply can't be stopped in any situation. Okay, so in this topic we have discussing this topic that is simple applications of the tools of the demand and supply. So the situation of the excess demand and the situation of the excess supply, price ceiling, price floor, we will discuss all these topic in this class. Okay, so let's get started. So the topic is minimum price ceiling. Minimum price ceiling, which is also called price floor. Okay, so let's start. So for certain goods and services, fall in price below particular level is not desirable, and hence the government sets floor or the minimum price of these goods and the services. Okay, ये इसमें कह रहा है कि कोई certain goods और services होती हैं जिनके लिए particular level से, जैसे हम equilibrium level की बात कर रहे हैं this point पे, अब कोई certain goods and services के लिए इक्विलिब्रियम प्राइस से नीचे प्राइस को फिक्स करना क्या होता है, ये प्रॉफिटेबल कंडीशन नहीं होती, एज वेल एज इट विल आल्सो नॉट बी डिजायरेबल. ये क्या होता है, डिजायरेबल नहीं होता है, एंड हेंस द गवर्नमेंट सेट फ्लोर्स और द मिनिमम प्राइस. अब इसके लिए गवर्नमेंट क्या करती है, एक फ्लोर, एक मिनिमम प्राइस क्या कर देती है गवर्नमेंट, उसको सेट कर देती है फॉर दीज गुड्स एंड सर्विसेज. दीज काइंड ऑफ द गुड्स एंड सर्विसेज के लिए गवर्नमेंट क्या करती है, एक फ्लोर एज वेल एज एक मिनिमम प्राइस क्या कर देती है, डिटरमाइन कर देती है. सो द गवर्नमेंट इम्पोजेज लोअर लिमिट ऑन द प्राइस. गवर्नमेंट क्या करती है, एक लोअर लिमिट
कर देती है, फिक्स कर देती है ऑन द प्राइस दैट मे बी चार्ज फॉर अ पर्टिकुलर गुड्स और सर्विसेज। जो क्या है, किसी पर्टिकुलर गुड्स, ऐसा नहीं कि हर चीज के लिए करती है। जैसे प्राइस सीलिंग के केस में क्या था, नेसेसिटीज गुड्स के लिए मैक्सिमम प्राइस डिटरमाइन कर देती है। इसमें क्या है कि कुछ गुड्स, सर्टेन गुड्स के लिए वो मिनिमम प्राइस क्या कर देती है, डिटरमाइन कर देती है। फॉर द सर्टेन गुड्स एंड सर्विसेज इट इज कॉल्ड द प्राइस फ्लोर। ओके, सो व्हेन इक्विलिब्रियम प्राइस डिटरमाइन बाय द मार्केट फोर्सेस ऑफ डिमांड एंड सप्लाई इज द कंसीडर टू द अनरिमुनरेटिव, ओके, विच इज नॉट टू मच प्रॉफिटेबल फॉर द conditions for the producer, the government intervenes to protect the interest of the producer। देखिए बेसिकली क्या होता है, जैसे ये इक्विलिब्रियम की सिचुएशन हम देखते हैं, यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि गवर्नमेंट क्या करती है, जैसे प्राइस हमने देखा है कि प्राइस कहाँ पे डिटरमाइन होती है, जहां पे डिमांड एंड सप्लाई इंटरसेक्ट होता है, ओपी प्राइस ओएम क्वांटिटी। बट गवर्नमेंट देखती है कि अगर प्राइस इतना डिटरमाइन हो रहा है तो ये प्राइस क्या है, जो प्रोड्यूसर्स हैं उनके लिए अनरिमुनरेटिव और प्रॉफिट की कंडीशन नहीं होती है। इस कंडीशन पे गवर्नमेंट क्या करती है, जो भी प्रोड्यूसर्स हैं उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए, उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए एक प्राइस डिटरमाइन कर देती है। अब वो प्राइस क्या होती है, इक्विलिब्रियम प्राइस से वो ज्यादा होती है, क्योंकि अगर जिस कंडीशन पे प्राइस सीलिंग हो रही थी, हम लोग प्राइस सीलिंग पढ़े, तो उसमें गवर्नमेंट क्या कर रही थी, एक इक्विलिब्रियम प्राइस से कम प्राइस कर रही थी, जैसे जो लोगों की क्या हो नेसेसिटीज गुड्स हैं। बिकॉज किसी भी सोसाइटी में, किसी भी हम अगर इंडिया की बात करते हैं, तो हर एक लोग क्या है, इतनी कैपेबल नहीं है कि वो इतनी प्राइस को अफोर्ड कर पाए, इसलिए गवर्नमेंट का इंटरवेंशन होता है। गवर्नमेंट क्या करती है, इक्विलिब्रियम प्राइस से नीचे प्राइस कर देती है, जैसे लोगों की डिमांड ज़्यादा हो जाए, लोग सारे लोग क्या हो अपनी बेसिक नेसेसिटीज़ को वो फुलफिल कर सके। बट इन द केस ऑफ प्राइस फ्लोर गवर्नमेंट क्या करती है, जो प्रोड्यूसर्स हैं, बट अगर जैसे ही प्राइस कम करती है तो प्रोड्यूसर्स को क्या है, लॉस होने लगता है। इसलिए गवर्नमेंट क्या करती है, कुछ काम क्या है जो प्रोड्यूसर्स हैं उनके फेवर में भी करती है, उनके इंटरेस्ट को भी प्रोटेक्ट करने के लिए करती है, कि सर्टेन गुड्स एंड सर्विसेज की प्राइस वो इक्विलिब्रियम प्राइस से वो ज़्यादा कर देती है। जब प्राइस ज़्यादा हो जाएगी तो लोग सप्लाई भी, लोग क्या करने लगेंगे, जो प्रोड्यूसर है वो सप्लाई भी ज़्यादा करने लगेंगे। ठीक है, तो कह रहा है कि वेट इक्विलिब्रियम प्राइस डिटरमाइन द मार्केट फोर्सेज ऑफ डिमांड एंड सप्लाई इज कंसीडर टू बी अनरिमुनरेटिव फॉर द प्रोड्यूसर, कि जो इक्विलिब्रियम प्राइस डिटरमाइन हो रहा है बाय द मार्केट फोर्सेज वो क्या हो जाती है, प्रोड्यूसर्स के लिए अनरिमुनरेटिव हो जाती है, मतलब वो प्रॉफिट की कंडीशन नहीं होती है। द गवर्नमेंट इंटरवेंट टू प्रोटेक्ट द इंटरेस्ट ऑफ द प्रोड्यूसर, उस कंडीशन में गवर्नमेंट क्या करती है, इंटरवेंट करती है और जो भी प्रोड्यूसर्स हैं उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करती है। सो मोस्ट वेल नोन एग्जाम्पल ऑफ फिक्सेशन ऑफ द प्राइस फ्लोर आर एग्रीकल्चर प्राइस सपोर्ट प्रोग्राम एंड मिनिमम वेज लेजिस्लेशन। इसमें दो प्रोग्राम करती है गवर्नमेंट, क्या करती है, पहला एग्रीकल्चर में करती है, एग्रीकल्चरल प्राइस सपोर्ट, प्राइस सपोर्ट प्रोग्राम एंड सेकेंड वन इज मिनिमम वेज लेजिस्लेशन, मिनिमम वेज लेजिस्लेशन लेजिस्लेशन। ठीक है, ये क्या करती है, गवर्नमेंट प्रोटेक्ट करने के लिए जो भी प्रोड्यूसर्स हैं उनके लिए इसमें ये दो प्रोग्राम्स आते हैं, जिनमें एग्रीकल्चरल प्राइस सपोर्ट प्रोग्राम और मिनिमम वेज लेजिस्लेशन आता है। ठीक है, तो इसको हम लोग क्या है, वन बाय वन एक दूसरे को क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। ठीक है, ये जो हमने देखा प्राइस फ्लोर के लिए जो ओपी प्राइस था, गवर्नमेंट क्या करती है, एक ओपी वन प्राइस को डिटरमाइन कर देती है, जहाँ पे सप्लाई क्या हो जाती है, ज़्यादा हो जाती है। जब सप्लाई ज़्यादा हो जाएगी, जब प्राइस ज़्यादा हो जाएगी तो सप्लाई भी फिर ज़्यादा होने लगेगी। ठीक है, तो अभी हम लोग क्या करते हैं, एग्रीकल्चरल प्राइस सपोर्ट प्रोग्राम।
structural price support program. Right, agricultural price support program. Okay, so through an agricultural price support program, the government imposes a lower limit on the purchase of the price for some of the agricultural goods, and the floor price is normally set at a level higher than the market determined price for these goods. ठीक है, इसके लिए क्या होता है कि जो गवर्नमेंट होती है वो क्या करती है, एग्रीकल्चर प्राइस सपोर्ट प्रोग्राम में द गवर्नमेंट इम्पोजेज अ लोअर लिमिट ऑन द परचेज प्राइस फॉर द सम ऑफ द एग्रीकल्चरल गुड्स. गवर्नमेंट क्या करती है, लोअर लिमिट क्या है, कुछ सर्टेन गुड्स एंड सर्विसेज के लिए क्या कर देती है, कोई भी परचेज करना हो डिफरेंट प्रोडक्ट को, उसके लिए एग्रीकल्चरल गुड्स को एक लोअर लिमिट डिसाइड कर देती है. एंड द फ्लोर प्राइस इज नॉर्मली सेट एट अ लेवल हायर देन द मार्केट डिटरमाइंड प्राइस. ठीक है, और जो एक फ्लोर प्राइस डिसाइड करती है वो क्या होती है, जो भी एक मार्केट की डिटरमाइंड प्राइस है वो उससे ज्यादा करती है. बिकॉज इसमें कंडीशन में क्या है कि गवर्नमेंट क्या है कि सेलर के फेवर में कुछ कर रही है. प्राइस सीलिंग में क्या था, वो जो बायर है उनके फेवर में कर रही थी. यहाँ पे गवर्नमेंट क्या कर रही है, सेलर के फेवर में कर रही है, इसलिए एक लोअर लिमिट एक डिटरमाइन कर दे रही है. वो फ्लोर प्राइस क्या है, इक्विलिब्रियम प्राइस जो है, मार्केट डिटरमाइंड प्राइस है, वो उससे ज्यादा होती है. ठीक है, लेट अस एग्जामिन द इफेक्ट ऑफ प्राइस फ्लोर थ्रू द एग्जाम्पल ऑफ द मार्केट फॉर द शुगर. जैसे लास्ट में हमने एग्जाम्पल क्या लिया था, वीट का एग्जाम्पल लिया था प्राइस सीलिंग में. यहाँ पे एक एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं शुगर का. ठीक है, सो शोज अ नेगेटिवली स्लोप डिमांड पर. अब हम एक डायग्राम बनाएंगे. ओपी ओक्यू क्वांटिटी ऑफ शुगर and price of the sugar, we will take price. Okay, so here this is BD curve, this is SS curve. So here it is given that the negatively sloped market demand curve, you know already, and the positively sloped market supply curve, because positive relation between the price and the quantity supplied. So intersect at point E. ये दोनों क्या है, E point पे intersect कर रहा है. ई पॉइंट इज अ पॉइंट ऑफ इक्विलिब्रियम. इक्विलिब्रियम का पॉइंट है विच डिटरमाइन द प्राइस. ओपी प्राइस को डिटरमाइन कर रहा है और क्वांटिटी ओक्यू क्वांटिटी को वो डिटरमाइन कर रहा है. ठीक है, सो इफ प्राइस ओपी इज कंसिडर्ड टू बी अनरिमुनरेटिव. अगर ये जो ओपी प्राइस है वो किसी भी प्रोड्यूसर के लिए क्या है, अनरिमुनरेटिव है, मतलब वो प्रॉफिट की कंडीशन नहीं है. विच डज नॉट प्रोवाइड सफिशियंट इंसेंटिव टू द फार्मर टू प्रोड्यूस शुगर. अब ये इतना ओपी प्राइस किसी भी सप्लायर और फार्मर के लिए उनको इतना इंसेंटिव नहीं प्रोवाइड कर रहा है कि वो उससे ज्यादा क्या करें, प्रोडक्शन करें. फिर कह रहा है देन द गवर्नमेंट डिक्लेयर ओपी वन एज द मिनिमम प्राइस. अब इसके लिए गवर्नमेंट क्या कर देगी, ओपी वन को एक मिनिमम प्राइस गवर्नमेंट इसको डिटरमाइन कर देगी. क्योंकि गवर्नमेंट क्या है, गवर्नमेंट को बायर और सेलर दोनों को देखना है. ऐसा नहीं कि वो बस बायर को पर्सपेक्टिव देख के सेलर को छोड़ दे. अगर सेलर कमोडिटी प्रोड्यूस नहीं करेंगे तो बायर उसको कंज्यूम कैसे करेगा. इसके लिए गवर्नमेंट क्या है, गवर्नमेंट का फेवर प्रोड्यूसर्स के लिए भी होता है कि अगर जो भी फार्मर्स हैं उनको इतनी प्राइस पे वो सेटिस्फेक्शन नहीं है, उनको ये इंसेंटिव नहीं मिल रहा है कि वो आगे फर्दर प्रोडक्शन करें, इन दैट केस गवर्नमेंट क्या करेगी, ओपी वन प्राइस को एक मिनिमम प्राइस फ्लोर जिसको बोलते हैं वो डिसाइड कर देगी. फिर कह रहा है सच मेजर आर मीन टू इंसुलेट फार्मर्स फ्रॉम इनकम फ्लक्चुएशन विच रिजल्ट प्राइस वेरिएशन इन द फ्री मार्केट. ये क्या होगा, फ्री मार्केट में, जो फ्री मार्केट मीन्स जहां पे हम लोग मार्केट फोर्सेस के थ्रू डिटरमाइन कर रहे हैं, ये गवर्नमेंट ये जो फार्मर्स है उनको क्या करेगा, कूप अप करेगा, उनको मोटिवेट करेगा कि वो क्या करे, शुगर का प्रोडक्शन
करेक्ट. सो व्हेन द प्राइस इज फिक्सर हायर, जब प्राइस फिक्स हो जाएगी हायर फ्रॉम ओपी टू ओपी वन, देन कह रहा है द मार्केट डिमांड फॉल्स टू ओएम टू ओएम टू. फिर क्या होगा, जो मार्केट का डिमांड है, द मार्केट डिमांड फॉल हो जाएगी ओक्यू से ओक्यू वन पे. यहां पे क्या हो जाएगा, मार्केट डिमांड क्या कर जाएगी, वो फॉल कर जाएगी एंड मार्केट सप्लाई इंक्रीज. डिमांड देखिए कम हो जाएगी, क्योंकि जब प्राइस ज्यादा हो जाएगी तो डिमांड क्या हो जाएगी, वो कम हो जाएगी और जो सप्लाई है वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज कर जाएगी फ्रॉम ओक्यू टू ओक्यू टू. ठीक है, डिमांड इफ प्राइस इंक्रीजेस, जैसे ही प्राइस इंक्रीज हो जाएगी डिमांड फॉल्स फ्रॉम ओ क्यू टू ओ क्यू वन. इतने से डिमांड कम हो गई, देखिए डिमांड कम हो गई और सप्लाई ज्यादा हो गई एंड सप्लाई राइजेस फ्रॉम ओ क्यू टू. प्राइस क्या हो जाएगी, सप्लाई डिमांड क्या हो गई, देखिए डिमांड कम हो गई सप्लाई ज्यादा हो गई, तो डिमांड ओक्यू से ओक्यू वन हो जाएगी और सप्लाई ओक्यू से ओक्यू टू हो जाएगी, सप्लाई इंक्रीज कर जाएगी. ठीक है, फिर कह रहा है देयर इज एक्सेस सप्लाई. यहां पे क्या होगा, एक्सेस सप्लाई की कंडीशन हो जाएगी, एक्सेस सप्लाई की कंडीशन हो जाएगी, क्योंकि सप्लाई बिकम्स मोर देन दी डिमांड. सप्लाई क्या हो रही है, डिमांड से ज्यादा हो रहा है. सो द गवर्नमेंट विल बाय द अनसोल्ड सरप्लस बाय कमिटिंग टू बाय द सरप्लस एट द प्री अनाउंस सपोर्ट प्राइस. अब गवर्नमेंट क्या करेगी इसके लिए, कि जो भी सरप्लस अमाउंट है, सरप्लस गुड्स है, उसको क्या करेगी, जो प्रायरली वो प्राइस क्या थी, अनाउंस हो चुकी थी, उतने पे वो गुड्स को सोल्ड कर लेगी, एज वेल एज अनसोल्ड को क्या करेगी, जो भी अनसोल्ड गुड्स है उसको वो बाय कर लेगी. मतलब गवर्नमेंट का आपने वर्ड सुना हुआ है मिनिमम सपोर्ट प्राइस MSP. ठीक है, उसमें गवर्नमेंट क्या करती है, जो भी अनसोल्ड प्रोडक्ट हैं फार्मर्स के, वो एक प्री अनाउंस्ड प्राइस होगी, वो जो भी फार्मर्स हैं उनको बता दिया जाएगा, उतने भी गवर्नमेंट क्या कर लेगी, वो सारे अनसोल्ड प्रोडक्ट को बाई कर लेगी. दिस में बी एडेड टू दी इट्स बफर स्टॉक, जिसमें गवर्नमेंट क्या करेगी, अपना जो भी इसका बफर स्टॉक होता है, जो उसके वेयर हाउस होते हैं, वहाँ पे क्या होगा, एडिशन हो जाएगा, क्योंकि गवर्नमेंट क्या कर लेगी, बाई कर लेगी और यूज फॉर दी एक्सपोर्ट. अब गवर्नमेंट उन सारे प्रोडक्ट को क्या करेगी, जो एक्स्ट्रा है, जो फार्मर्स, देखिए यहाँ पे कंडीशन देखिए, अगर कोई भी प्रोड्यूसर है उसको प्राइस अब ज़्यादा मिल रहा है, उस प्राइस के ज़्यादा मिलने पे वो क्या होगा, मोटिवेट होगा. बट ऑब्वियस है कि वो मोटिवेट होगा, जैसे ही वो और प्रोड्यूस करने के लिए मोटिवेट होगा, फिर प्राइस ओपी से अब ओपी वन प्राइस मिल रही है उसको, अब वो प्रोडक्शन भी ज़्यादा करेगा. प्रोडक्शन जब ज़्यादा करेगा तो गवर्नमेंट क्या करेगी, यहाँ पे गवर्नमेंट जो भी उसका सरप्लस गुड्स है, फार्मर ने बहुत ज़्यादा शुगर को, मतलब शुगर केन को प्रोड्यूस कर लिया, गवर्नमेंट उस केस पे क्या करेगी, अनसोल्ड प्रोडक्ट को परचेस कर लेगी. उस परचेस करने के बाद वो अपने जो भी उसका बफर स्टॉक है, जो उसका वेयर हाउस होता है, वहाँ पे सेफली रख लेगी और उस ज़्यादा अबंडेंट प्रोडक्ट को वो क्या करेगी, एक्सपोर्ट करने में यूज करेगी. और कंट्री का क्या होगा, एक्सपोर्ट क्या होगा, ज़्यादा होगा. सो कह रहा है कि बफर स्टॉक में भी यूज ड्यूरिंग नेचुरल कैलमिटीज. अब अगर कोई नेचुरल कैलमिटीज हो जाती है, इनकेस अगर इस साल क्या हुआ, शुगर का प्रोडक्शन हो गया, शुगर केन का, बट नेक्स्ट ईयर क्या हो गया, ड्रॉट हो गया या फ्लड आ गया या कोई और नेचुरल कैलमिटीज आ गए, वॉल्केनो आ गया, सुनामी आ गई, समथिंग एल्स, तो उस कंडीशन में अब प्रोडक्शन नहीं हो पाया शुगर का, तो वो क्या करेगी गवर्नमेंट, उन सारे शुगर केन को, शुगर को फिर लोग यूज उसको कर सकते हैं. इसलिए जो अनसोल्ड प्रोडक्ट है और एज वेल एज जो अबंडेंट प्रोडक्ट है, वो नेचुरल कैलामिटीज के टाइम भी वो यूज हो सकते हैं फॉर द डिस्ट्रीब्यूशन थ्रू द पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम. कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो PDS है, जिसमें राशन शॉप्स होती हैं,
जो लेस अमाउंट पे लोगों को गुड्स को सोल्ड आउट किया जाता है उस जगह पे उसको यूज किया जा सकता है। फूड फॉर गिविंग टू वर्कर्स अंडर द फूड फॉर वर्क प्रोग्राम, और फूड फॉर वर्क प्रोग्राम के लिए भी यूज किया जा सकता है। जैसे फूड फॉर वर्क, लोग काम क्यों कर रहे हैं, फॉर द फूड, इन दैट केस उसको भी क्या किया जा सकता है, यूज किया जा सकता है। ठीक है, सो मिनिमम प्राइस सीलिंग ऑल्सो मे कॉज इलीगल सेलिंग बिलो द सपोर्ट प्राइस और द फ्लोर प्राइस। अब मिनिमम प्राइस सीलिंग है वो ये भी क्रिएट कर देता है कि लोग इलीगल सेलिंग करने लगते हैं। ठीक है, सो इट इज बिकॉज एक्सेस सप्लाई दैट दे टेंड टू कट प्राइस बाय टेकिंग एडवांटेज ऑफ लूप होल्स इन द लेजिस्लेशन। ठीक है, अब इन सारे जो भी डिफरेंट लूप होल्स हैं लेजिस्लेशन में, उसकी वजह से इसका भी क्या है, एक डिफरेंट काइंड ऑफ इलीगल एक्टिविटीज के लिए भी इन सारे को क्या है, प्राइस को कम करने, प्राइस को क्या कर दिया जाता है, लोग इलीगल एक्टिविटी के लिए क्या कर देंगे, प्राइस को कम कर देंगे, लोग ज्यादा से ज्यादा अपना सोल्ड आउट कर देंगे। इससे लोगों को क्या है, पहले कम लोगों का प्राइस ज्यादा होने से लोग उसको परचेज नहीं कर रहे थे, प्राइस कम करके वो उसको क्या करेंगे, सोल्ड आउट कर देंगे। तो इफ गवर्नमेंट मे नॉट बी एबल टू बाय द सरप्लस, अगर गवर्नमेंट एबल नहीं है कि वो सरप्लस को बाय कर सके, सो द एक्सेस सप्लाई वुड क्रिएट कॉम्पिटिशन अमंग द सेलर। अब अगर एक्सेस सप्लाई हो जाएगी तो कॉम्पिटिशन अमंग द सेलर हो जाएगा, और जैसे ही कॉम्पिटिशन अमंग द सेलर हो जाएगा तो प्राइस फिर से OP1 से OP पे आ जाएगी। ठीक है, तो गवर्नमेंट को क्या करना है, अगर गवर्नमेंट ये सारी फैसिलिटी प्रोवाइड कर रही है, प्राइस को एक प्राइस फ्लोइंग कर रही है, प्राइस डिटरमाइन कर रही है, तो गवर्नमेंट को क्या करना पड़ेगा, वो सरप्लस गुड्स को परचेज करना पड़ेगा। अगर गवर्नमेंट उसको परचेज नहीं कर रही है तो कॉम्पिटिशन हो जाएगा अमंग द सेलर्स एंड पुल द प्राइस डाउन टिल द इक्विलिब्रियम। इक्विलिब्रियम प्राइस तक वो प्राइस क्या हो जाएगी, जो OP1 प्राइस हो गई थी वो कॉम्पिटिशन हो जाएगा सेलर में। जब सेलर में बहुत ज्यादा कॉम्पिटिशन हो जाएगा तो प्राइस ऑटोमेटिकली प्राइस विल फॉल डाउन, प्राइस डाउन हो जाएगी और फिर वो इक्विलिब्रियम प्राइस पे आ जाएगा। ठीक है, सो नेक्स्ट वन इज मिनिमम वेज लेजिस्लेशन। अभी तक हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा एग्रीकल्चरल प्राइस सपोर्ट प्रोग्राम, नेक्स्ट वन इज मिनिमम वेज लेजिस्लेशन। ओके, मिनिमम वेज लेजिस्लेशन। सो गवर्नमेंट फिक्सेस मिनिमम वेजेस ऑफ द लेबर अबव द इक्विलिब्रियम रेट ऑफ वेज। ठीक है, गवर्नमेंट क्या करती है, इसमें एक मिनिमम वेज लेबर के लिए क्या कर देती है, फिक्स कर देती है, विच इज डिटरमाइंड बाय द फ्री इंटरेक्शन बिटवीन द डिमांड एंड सप्लाई। ठीक है, एक मिनिमम वेज गवर्नमेंट क्या कर देती है, वेज डिफरेंट लेबर्स के लिए फिक्स कर देती है, ओपी OM quantity price DD assess the equilibrium. Okay, so it is done with a view to protect the interest of the labor. बेसिकली गवर्नमेंट ये इसलिए करती है कि जो भी लेबर है उनका इंटरेस्ट क्या हो, प्रोटेक्ट रहे, सिंस दे डू नॉट हैव स्ट्रॉन्ग बार्गेनिंग पावर, बिकॉज उनके पास इतनी स्ट्रॉन्ग बार्गेनिंग पावर नहीं होती है, इसलिए गवर्नमेंट क्या करती है, जो भी लेबर्स हैं उनके इंटरेस्ट को वो प्रोटेक्ट कर देती है। देयरफॉर गवर्नमेंट फिक्सेस मिनिमम वेज रेट, गवर्नमेंट क्या करती है, मिनिमम वेज रेट भी फिक्स कर देती है एट अ हायर लेवल, एक हायर लेवल पे देन द इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ वेज रेट। ठीक है, एक इक्विलिब्रियम वेज रेट से वो एक हायर लेवल पे वेज रेट को फिक्स कर देती है। सो मिनिमम वेज लेजिस्लेशन इज अंडरटेकन टू इंश्योर दैट वेजेस पेड टू द वर्कर डू नॉट फॉल बिलो अ सर्टेन मिनिमम वेज रेट लेवल। ये इसलिए किया जाता है कि एक जो मिनिमम वेज रेट डिसाइड है उससे वो कम ना हो, क्योंकि अगर कम हो जाएगा तो लेबर जो डिफरेंट है वो डिस्करेज होंगे, वो कॉमोडिटी को प्रोडक्शन नहीं करना चाहेंगे, उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए एक गवर्नमेंट क्या करती है, मिनिमम वेज को डिसाइड कर देती है। सो हेंस इन द लेबर मार्केट अ फ्लोर इज सेट ऑन दी वेजेस। अब फ्लोर एक क्या है, वेजेस के लिए भी सेट कर दिया जाता है, दैट इज
वेजेस आर नॉट अलाउड टू फॉल बियॉन्ड अ सर्टेन लेवल, कि अब जो वेज है वो एक सर्टेन लेवल से ज्यादा फॉल नहीं करेगी. सो लेट अस एग्जामिन द इफेक्ट ऑफ प्राइस फ्लोर ऑन द मार्केट इक्विलिब्रियम. ठीक है, अब हम लोग डायग्राम के थ्रू देखते हैं कि यहाँ पे डिमांड कर्व है, सप्लाई कर्व है, ओपी इक्विलिब्रियम प्राइस है, ओएम क्या है, इक्विलिब्रियम क्वांटिटी है, और ई पॉइंट पे क्या हो रहा है, इक्विलिब्रियम हो रहा है. अब गवर्नमेंट यहाँ पे क्या करेगी, एक प्राइस को डिटरमाइन कर देगी, वेज को एक्स्ट्रा डिटरमाइन यहाँ पे कर देगी. ठीक है, यहाँ पे हम इसको वेज ले लेंगे. क्यों लेंगे, क्योंकि यहाँ पे वेज डिटरमाइन हो रहा है. ठीक है, अब क्वांटिटी किसकी हो जाएगी, यहाँ पे लेबर की, क्योंकि अगर वेज क्या होगा, इंक्रीज होगा, तो लेबर की क्वांटिटी है वो भी इंक्रीज हो जाएगी. तो प्राइस को ओपी वन कर देगी. ठीक है, या हम इसको डब्ल्यू भी ले सकते हैं. ठीक है, अगर वेज ले रहे हैं तो उसको डब्ल्यू से भी मेंशन कर सकते हैं. ठीक है, तो इफ द वेज रेट ओपी इज कंसीडर्ड टू बी लो, अगर ये क्या है कि अगर ओपी वेज रेट है लेबर्स के लिए, वो उनके सब्सिस्टेंस के लिए, वर्कर के लिए इतनी एनफ नहीं है, सो विच डज नॉट मोटिवेट लेबर टू वर्क. अब इतना ओपी जो वेज है वो डिफरेंट लेबर को मोटिवेट नहीं कर रही है कि वो ज्यादा से ज्यादा वर्क करें, तो मिनिमम वेज रेट गवर्नमेंट क्या करेगी, ओपी वन डिटरमाइन कर देगी. इन अ लेबर मार्केट वर्कर्स डिटरमाइन दी सप्लाई ऑफ लेबर एंड फर्म डिटरमाइन दी डिमांड ऑफ लेबर. लेबर मार्केट में वर्कर क्या करेंगे, सप्लाई करेंगे लेबर की, डिटरमाइन करेंगे, और फर्म क्या करेगी, डिमांड ऑफ द लेबर को डिटरमाइन करेगी. एट द वेज रेट ओपी वन वेज रेट पे देयर इज एक्सेस सप्लाई ऑफ द अनएम्प्लॉयमेंट इक्वल टू M1 M2. ठीक है, जैसे ही प्राइस क्या होगी, एक्सेस सप्लाई हो गई, एक्सेस सप्लाई, बिकॉज सप्लाई बिकम्स ही मोर देन द डिमांड, वो डिमांड से क्या हो जा रही है, ज्यादा हो जा रही है, एंड डिमांड फॉर लेबर डिक्रीज फ्रॉम द ओएम टू ओएम. यहां तक क्या होगी, डिमांड क्या है, डिक्रीज हो जा रही है, और सप्लाई क्या हो जा रही है, इंक्रीज हो जा रही है बाय द वर्कर इन द इंक्रीज फ्रॉम ओएम टू ओएम वन. सप्लाई इंक्रीज हो जा रही है, डिमांड फॉर द लेबर क्या है कि कम हो जा रही है. एक्सेस सप्लाई ऑफ द लेबर अनएम्प्लॉयमेंट इंप्लाइज द फॉलोइंग. अब एक्सेस सप्लाई अगर लेबर की हो जाएगी, जब सप्लाई ज्यादा हो जा रही है और डिमांड कम हो जा रही है, तो लेबर बहुत ज्यादा है और डिमांड उतने की है ही नहीं, तो दिस कॉजेज द प्रॉब्लम ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट. यहीं पे प्रॉब्लम अनएम्प्लॉयमेंट की इंक्रीज हो जाएगी, बिकॉज डिमांड, देखो डिमांड बस इतनी है और सप्लाई जो भी लेबर की इतनी हो रही है, देखिए इतनी, ये जो ज्यादा हो रहा है यही कॉज क्या कर रहा है, अनएम्प्लॉयमेंट को कॉज कर रहा है. ठीक है, सो फर्म एम्प्लॉय ओनली दोज वर्कर हु आर स्किल्ड एंड एक्सपीरियंस. अगर अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम हो जाती है तो फर्म क्या करेगी, उन्हीं को हायर करेगी जो क्या है, स्किल्ड है, उनके पास एक्सपीरियंस है, क्योंकि सप्लाई बहुत सारी है, डिमांड हमें बस इतनी है, तो उसमें क्या होगा, फिल्टरेशन होगा ना, गवर्नमेंट फिल्टर करेगी या कंपनीज फिल्टर करेंगी कि जिनके पास स्किल है, जो एक्सपीरियंस है, उन्हीं को वो लेगी. ठीक है, वर्कर मे बी एम्प्लॉयड ऑन कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस फॉर द शॉर्ट पीरियड. अब वर्कर क्या है, उनको कॉन्ट्रैक्ट पे रखा जाएगा, शॉर्ट पीरियड मतलब 4 मंथ के लिए, 6 मंथ के, अगर 6 मंथ के लिए रखा जाएगा, उनमें देखा जाएगा कि कैपेबिलिटी नहीं है, तो उनको निकाल के दूसरे को रखा जाएगा, क्योंकि अब क्या है, सप्लाई बहुत ज्यादा हो गई है. सो देयर मे बी रिडक्शन इन दी नॉन मॉनेटरी बेनिफिट, जैसे अब रिडक्शन भी हो जाएगा, लाइक नॉन मॉनेटरी बेनिफिट्स, मतलब कि जो एक्स्ट्रा फैसिलिटीज दी जाती है, मेडिकल फैसिलिटी, हाउसिंग फैसिलिटी, या बच्चों के, उनके बच्चे को स्कूल में जो एजुकेशन की, ये सारी फैसिलिटी को भी कम कर दिया जाएगा. फर्म्स में शिफ्ट टू द कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक्स, फर्म क्या है, लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी की तरह की जगह कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी की ओर शिफ्ट हो जाएंगी. इफ सम वर्कर कैन नॉट फाइंड वर्क एट द मिनिमम वेज रेट, अगर कोई वर्कर क्या है मिनिमम वेज रेट के लिए वर्क नहीं पा रहा है, मे सेल देयर सर्विसेज एट अ प्राइस बिलो द मिनिमम वेज रेट एंड दस इवेट द. अब अगर कोई इतने प्राइस पे कोई भी जॉब नहीं पा रहा है, उसको वर्क नहीं मिल रहा है, देन ही और शी विल रेडी टू डू वर्क एट द प्राइस. उसको क्या है कि वो अगर उसको, अगर कोई भी लेबर को 500 पर डे मिलता है, बट अगर उसके उसको इतने पे जॉब नहीं मिल रही, उसको वर्क नहीं मिल रहा है, तो वो क्या है, 300 पर डे के लिए भी तैयार हो जाएगा, बिकॉज
अब उसको क्या है कि काम नहीं मिल रहा है तो उसको मिनिमम जो भी बेसिक उसकी नेसेसिटीज है उसको फुलफिल करने के लिए उसको पैसा तो चाहिए, तो वो क्या है 300 पे ही रेडी हो जाएगा। तो ये जो लॉ बन रहा है कि OP1 प्राइस करने से प्रॉफिट हो जाएगा, तो ये लॉ क्या हो जाएगा, इवेड हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, बिकॉज अब ओपी प्राइस प्राइस क्या हो जा रही है, ओपी हो जा रही है। ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट योर चैप्टर, दैट इज सिंपल एप्लीकेशन ऑफ द टूल्स ऑफ द डिमांड एंड सप्लाई। फ्रॉम दिस वी हैव कंप्लीटेड दिस चैप्टर।